बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आजकल बहुत से लोगों को एलर्जी, ख़ारिश, छींकें और नाक बहने जैसे मसाइल होते हैं। इसकी एक बहुत बड़ी वजह जिस्म में मौजूद हिस्टामिन केमिकल का ज़्यादा बनना है। जब जिस्म किसी एलर्जी वाली चीज़ के ख़िलाफ़ रिएक्शन देता है तो हिस्टामिन ख़ारिज होता है, जिससे आपको एलर्जी जैसी अलामात ज़ाहिर हो सकती हैं। हिस्टामिन एक नेचुरल केमिकल है जो हमारे जिस्म में बनता है। ये ख़ास तौर पे इम्यून सिस्टम, मैदा और मस्कुलर सिस्टम में अहम रोल प्ले करता है। जब किसी को भी किसी भी किस्म की एलर्जी होती है, जैसे छींकें आना, नाक बहना, आँखों में ख़ारिश होना, स्किन पे ख़ारिश होना या हाइव्स, तो इस सूरत में हिस्टामिन ख़ारिज होता है। ये एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर की तरह काम करता है जो कई चीज़ों को कंट्रोल करता है, जैसे कि नींद और जागने का निज़ाम, भूख और मैदे को सिग्नल देता है कि गैस्ट्रिक एसिड बनाए, जिससे जो खाना है वो हज़म होने में काफ़ी हेल्प मिलती है। जब जिस्म को चोट लगती है या इन्फेक्शन होती है तो हिस्टामिन खून की नालियों को फैला देता है ताकि जो वाइट सेल्स हैं वो इस जगह पर जल्दी पहुंच सकें और इन्फ्लामेशन ठीक हो सके। यानी कि जब आपको किसी भी तरह की कोई एलर्जी होती है, जिसमें इन्फ्लामेशन होती है, तो इस सूरत में हिस्टामिन केमिकल ख़ारिज होता है, और अगर हिस्टामिन ज़्यादा ख़ारिज होगा तो एलर्जी की अलामात आपकी बढ़ जाती हैं। इस सूरत में डॉक्टर क्या करते हैं, आपको एंटी हिस्टामिन जो ड्रग्स हैं उनका इस्तेमाल करवाते हैं, जिससे हिस्टामिन जो बनता है वो ब्लॉक हो जाता है और आपकी एलर्जी की अलामात बेहतर हो जाती हैं। यानी कि जो एंटी हिस्टामिन ड्रग्स होती हैं वो हिस्टामिन की प्रोडक्शन को ब्लॉक कर देती हैं या नहायत कम कर देती हैं, जिससे आपकी एलर्जी की अलामात बेहतर हो जाती हैं। लेकिन दोस्तों, ये मेडिसिन सिर्फ आर्जी तौर पे काम करती हैं, मुस्तकिल तौर पे एलर्जी को ठीक नहीं करती। अब मैं आपको एक नेचुरल रेमेडी बताता हूँ जिसके इस्तेमाल से आपके जिस्म में हिस्टामिन की जो मिकदार है वो कम होती है, और जितनी भी किस्म की एलर्जीज़ हैं इनमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, और इसके रेगुलर इस्तेमाल से मुस्तकिल तौर पे आपकी एलर्जी ठीक हो जाती है। एक तो आपने विटामिन सी वाली ग़िज़ाएँ ज़्यादा इस्तेमाल करनी है, जैसा कि ऑरेंज, लेमन और आंवला। फिर आप दिन में एक बार सब्ज़ चाय का इस्तेमाल लाजमी करें, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो जिस्म में मौजूद सोजिश को और एलर्जी के रद्द-ए-अमल को कम करने में मदद देते हैं। इसके अलावा आप अदरक, हल्दी, शहद का कावा बनाकर दिन में 2 बार लाजमी इस्तेमाल करें। अदरक में पावरफुल एंटी इन्फ्लेमेटरी खसूसियात होती हैं। ये एलर्जी की सोजिश और नाक की बंदिश को कम करने में काफ़ी हेल्प करती हैं। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन जिस्म में सोजिश को कम करता है और इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। इनके इस्तेमाल से कुदरती तौर पर बगैर किसी नुकसान के आपकी एलर्जी की अलामात ठीक हो जाती हैं। लेकिन अगर आप इसके बरक्स एंटी हिस्टामिन ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं तो इसके आपके जिस्म पर बहुत से नुकसानात होते हैं, और आपको सिर्फ वक्ती तौर पे फ़ायदा होता है। जब तक दवा का असर आपके जिस्म में मौजूद रहेगा, आपकी एलर्जी बेहतर रहेगी। जैसे ही इसका असर ख़त्म होता है, दोबारा से आपकी एलर्जी मज़ीद बढ़ जाती है। तो आप बजाय इन ड्रग्स के नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करके मुस्तकिल तौर पे अपनी एलर्जी की अलामात को बेहतर कर सकते हैं।